हाय दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप जब इंस्टाग्राम स्टोरी पर कोई भी अगर रील्स वीडियो जो है आप अगर ऐड करते हो, आप सोचते हो कि मैं डायरेक्टली लगा लूं, तो उसमें एक प्रॉब्लम आती है सभी लोगों को। ये होती है कि जब आप स्टोरी पर लगा देते हो और सोचते हो कि मैं इसको सेव कर लूं, तो कभी कभी क्या होता है कि जो हमारा म्यूजिक है वो आधा कट जाता है वहीं से, मतलब म्यूजिक जो है वो कट जाता है, मैचिंग नहीं होता, बस केवल आधा सॉन्ग बजता है, उसके बाद कट जाता है। तो मैं आपको यही सॉल्यूशन बताने वाला हूं, तो आप लोगों को वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना। इससे पहले मैंने एक वीडियो और बना चुकी है, तो उसमें सही तो था, मैंने बताया था सब कुछ, लेकिन कुछ लोगों का कमेंट आ रहा था कि भाई फिर भी नहीं आ रहा है। तो मैं आज जो ट्रिक बताऊँगा ना आपको, उससे पक्का लगता है कि आपका सॉल्यूशन जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाए। तो अभी आप देख सकते हो, ये स्टोरी पे मैंने ऐड किया है सॉन्ग। ये जब आप चलाते हो तो बस यहीं से आपकी जो म्यूजिक है आधे से आगे से पीछे वो स्टॉप हो जाती है, म्यूजिक बजता ही नहीं। तो मैं आपको बता दूं, सबसे पहले यार आप ना इंस्टाग्राम अपडेट कर लो। आपको सिंपली जाना है प्ले स्टोर में और क्या करना है आपको कि यहाँ पर कर लेना है अपडेट, ठीक है। जब आप इंस्टाग्राम को अपडेट किए रहोगे तो आप लोगों के लिए सरल रहेगा। तो ऑलरेडी मैंने अपडेट किया है तो मेरे में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और फिर से कोई अपडेट आ गया शायद, तो आपको अपडेट करते रहना है, इसको सिंपली आपको अपडेट कर देना है। अपडेट कर देने के बाद एक बात और पॉइंट बताने वाला हूँ। उसके बाद आपको जैसे कि आपको स्पीड नहीं चल रही है, ठीक है। कभी कभी रील्स में क्या होता है कि जब आप कोई स्टोरी ऐड करते हो तो नेटवर्क प्रॉब्लम की वजह से होता है। तो जैसे आपका नेटवर्क नहीं चल रहा है ना, आप एक काम करो, जैसे आपका एयरटेल सिम है तो 1 to 1 पर कॉल करो और मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि ऐसा मैंने खुद ट्राई किया है कि ज़्यादातर जितने भी प्रॉब्लम होते हैं मैंने कई सारा बता चुका है ऑलरेडी वीडियो में। और कई लोगों को मैंने इंस्टाग्राम में रील्स का ऑप्शन भी ला दिया जिसके कैम नहीं आता। तो आप लोग अगर अब नहीं आ रहा है तो कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको बता दूंगा, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। और हाँ, बस यही है आपका। बाकी अगर फिर भी नहीं होता तो आप एक काम करो ना, दूसरे स्टेप मैं बताता हूँ। आप इंस्टाग्राम को डिलीट कर दो, आईडी को याद रखना, उसके बाद दोबारा से प्ले स्टोर में जाके ओपन करना अपनी आईडी को, तो शायद कुछ डाटा जो होते हैं ना प्रोग्रेस में वो हट जाएंगे। तो इससे आपकी प्रॉब्लम पूरी की पूरी सॉल्व हो जाएगी। होप गाइस, आज बस इतना ही, अलविदा लेता हूँ। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना इसी तरह की और भी वीडियो पाने के लिए इंस्टाग्राम के। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।